नमस्कार और एक नए फ्रेश वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रिंगटोन फास्ट पोस्ट में। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में जो रिंगटोन्स हैं काफ़ी धीमा है, काफ़ी कम साउंड सुनाई देता है और नोटिफिकेशन रिंगटोन्स भी काफ़ी धीमा है, जिस वजह से कई बार बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन और कॉल्स हमसे मिस हो जाता है, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन के अंदर आपको ज़बरदस्त लाउड रिंगटोन्स और नोटिफिकेशन रिंगटोन्स मिलेंगे और यकीन मानिए जब आप उन रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करोगे या फिर नोटिफिकेशन में सेट करोगे और आपके फ़ोन में कॉल्स या फिर नोटिफिकेशन आएगा और आपके दोस्त आपके फ़ोन के रिंगटोन को सुनेंगे, नोटिफिकेशन रिंगटोन को सुनेंगे, वो ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे, भाई ये तूने रिंगटोन कहाँ से लाया, चल हमें बता। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कहाँ से रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करना है, नोटिफिकेशन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। चलिए हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए लाउड रिंगटोन्स। और दोस्तों यहाँ पर ये कमेंट करना कंप्लीटली फ्री होता है। दोस्तों, फ़ोन के कॉल रिंगटोन और नोटिफिकेशन में ज़बरदस्त लाउड रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से ही एप्लीकेशन को डाउनलोड करना ताकि आप सही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सको और ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको ज़बरदस्त यूनिक डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे और ऊपर देखिए डिफरेंट कैटेगरी से इंस्ट्रूमेंटल, फनी, मरिम्बा मेरा फेवरेट कैटेगरी और एक बार आप भी ज़रूर से ट्राई करना मरिम्बा कैटेगरी से। देन यहाँ पर देखिए स्केरी, क्लासिकल, नोटिफिकेशन, अलार्म, ओल्ड वर्जन। पर यहाँ पर मैं आपको किसी भी कैटेगरी से कोई भी रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इश्यू हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आप कैटेगरी सिलेक्ट करोगे फिर यहाँ पर उस कैटेगरी के अंदर आपको डिफरेंट यूनिक लाउड रिंगटोन्स मिलेंगे और यहाँ पर क्लिक करके आप ये रिंगटोन प्ले करके सुन सकते हो। जो भी रिंगटोन आपको पसंद आए देन यहाँ पर ये लाइन के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप फिर से प्ले करके सुन सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके ये रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो और इसे फ़ोन के रिंगटोन में सेट करने के लिए यहाँ पर आपको रिंगटोन के ऊपर क्लिक करना है। इसे आप अलार्म में सेट कर सकते हो, किसी स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट में ये रिंगटोन सेट कर सकते हो, नोटिफिकेशन में ये रिंगटोन सेट कर पाओगे और यकीन मानिए बहुत डिफरेंट और लाउड रिंगटोन है। ज़रूर से एक बार ये एप्लीकेशन को ट्राई कीजिए और देखिए आपके दोस्त कैसे चौंक जाएंगे आपके फ़ोन को रिंगटोन को सुन के और नोटिफिकेशन रिंगटोन को सुन के। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो के नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।